हेलो दोस्तों, ये है बोट अवेंटे 80 वाट का स्पीकर साउंड बार। ये देखिए, ये स्पीकर है। चलिए इसका साउंड टेस्ट करते हैं। मतलब हेडफोन लेकिन यूज़ आपको अब वॉइस का तभी समझ में आएगा जब आप हेडफोन यूज़ करेंगे। हेडफोन यूज़ कर लूँ, हेडफोन। चलिए अब अगला गाना बजाते हैं। अगला गाना चलिए। इसके जैसा होम थिएटर कोई हो ही नहीं सकता, साउंड बार खास करके। मतलब मैंने इसको फ्लिपकार्ट से लगभग वही 3200 में ख़रीदा था और कमाल का आवाज़ है। बेहिचक इसे खरीद सकते हैं, बेहिचक, कोई टेंशन नहीं है। अभी मैंने ये आवाज़ लगभग 10% में ही नहीं दिया है और हम अभी यहाँ पर खड़े भी नहीं हो पा रहे हैं। इतना अच्छा आवाज़ है कि बास तो पूछिए मत। बास, क्लियरिटी, मतलब सब कुछ मिल जाएगा इसमें।